अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे एक भाई ने सवाल पूछा है कि कुछ लोग मोबाइल में रिंगटोन के तौर पे अज़ान रखते हैं या नाशरीफ़ वगैरह रखते हैं, तो ये रखना कैसा है? तो इसका जवाब ये है कि ये रखना नाजायज़ और गुनाह तो नहीं है, लेकिन इससे बचना बेहतर है। क्योंकि कभी हो सकता है कि आप मोबाइल लेकर इस सिंजा खाने में टॉयलेट में चले गए और वहाँ पर किसी का फ़ोन आ गया या किसी का मैसेज आ गया और रिंग में ये अज़ान बज गई या जो है कि नाज शरीफ बज गई, तो उसकी बेअदबी होगी। तो उसकी बेअदबी से बचने के लिए रिंगटोन में अज़ान या कोई दीनी चीज़, मज़हबी चीज़ नहीं रखनी चाहिए।